रील बनाने का जुनून युवाओं पर इस कदर हावी है कि वे अपनी जान तक जोखिम में डाल रहे हैं। सैगोद रोड पुलिया के नीचे रेलवे ट्रैक पर कुछ युवक रील बनाते हुए नजर आए। ऐसे में ट्रेन आने पर बड़ा हादसा हो सकता था। कई दुर्घटनाओं के बावजूद इस तरह के खतरनाक वीडियो लगातार सामने आ रहे हैं। अब देखना होगा कि पुलिस प्रशासन वीडियो के आधार पर क्या कार्रवाई करता है।